So we will start with today we'll be talking about sterilization and disinfection. Okay, so this chapter is very important for the second year. I think after the history of microbiology, this is your second chapter. Okay, microbiology, this is your second chapter. For the final years also it's important. You need it in oral and maxillofacial surgery. And for the interns who are preparing for NEET MDS, they definitely need it. So for everyone, it is important to know sterilization and disinfection. Or sterilization and disinfection, without knowing sterilization and disinfection, we cannot even run our clinic. We must know the protocols, right? हमको पता चलना पड़ेगा कि वेयर वी शुड स्टेरिलाइज आवर इंस्ट्रूमेंट हाउ वी शुड वेयर वी शुड स्टेरिलाइज आवर इंस्ट्रूमेंट्स देन हाउ वी शुड स्टेरिलाइज आवर इंस्ट्रूमेंट्स सो दिस थिंग वी शुड नो राइट सो दैट्स व्हाई वी स्टडी दिस टॉपिक ऑफ स्टेरिलाइजेशन and disinfection. Okay, so let's start today. So first we'll study with the definition of sterilization. What is sterilization? Sterilization is the removal of pathogens including spores. Okay, some worship is going on in someone's place, right? I can hear conch, how they spell, I don't know. Yeah. So whatever it is, sterilization is removal of pathogen including spores. So sterilization S for spores. आपको याद रखना है. It removes all the pathogens including spores. Spores को भी this is important. Spores. But in disinfection, you see removal of pathogen but not spores. We remove pathogen but not spore. So what is the difference between sterilization and disinfection? Sterilization mein we remove the spores, but in case of disinfection, spores are not removed. Okay, fine. Next, removal of 10 to the power 6 log CFU. Ye kya hai CFU? CFU is colony forming unit. It is a unit of measurement of microorganisms. Okay, so removal, how much does sterilization remove microorganism? Removal of 10 to the power 6 log CFU of microorganism, whereas in case of disinfection it is only log 10 to the power 3. Here it is 6. S for 6, D for not 3, but you remember it, D3, okay, 3D, you remember 3D movie, okay, so 3 is for disinfection, 10 to the power 3 disinfection, and S for sterilization, 10 to the power 6, okay, so this is the difference between sterilization and disinfection, okay. Now next term is antisepsis. What is antisepsis? Antisepsis means to make body surface, skin, wounds free of microorganism. So इसमें क्या करते हैं? Antisepsis is to make body surface. Number one, body surface. Okay? Skin. Number two, skin. And wounds free of microorganisms. Okay? This is antisepsis. We must be knowing एक surgery करना है हमको. Then what do we do? Those interns who are posted in oral surgery, you might have seen before surgery, they do sepsis, antisepsis, right? पहले बीटाडीन से पूरा क्लीन करते हैं उस एरिया को जहां पे सर्जरी करना है, right? To make body surface, skin, wounds free of microorganism, okay? Now decontamination. Decontamination क्या है? Also known as sanitization, okay? Reduction of microbe by one log colony forming unit. This is only one log colony forming unit.
to make object safe to handle without protective attire. Okay, decontamination, sanitization has become very, the word has become predominant now after the corona pandemic. Okay, everyone knows sanitization. So after corona pandemic, everyone knows about sanitization. So sanitization is also known as decontamination. So let's revise. Sterilization kya tha? Killing, including removal of pathogen, including spores. And then it is 10 to the power 6 log colony forming unit. Disinfection is removal of pathogen, not spores. Spores nahi, D mein S nahi hota hai. Theek hai? Removal of log 10 to the power 3 colony forming unit of microorganism. Then antisepsis, paralia humne, then decontamination, I think all of you have understood. Now classification of sterilization. Understood? Kuch takleef ho raha hai samajhne mein? Anyone? You want me to repeat? Anyone? No sir, it's okay. It's okay, okay, fine. So we'll study about the classification of sterilization. So classification kaise hota hai? One is physical method, okay? And one is chemical method. So ek example dunga aapko chemical method ka, like you are using aapka jo handpiece use karte ho, right? In your conservative dentistry or in your endodontics, aap hamesha usko kya se sodium hypochlorite se clean karte ho ki nahi? We clean our handpiece with sodium hypochlorite. And what is sodium hypochlorite? It is a chemical. So this is a chemical method of sterilization. Other than chemical method, we also have got physical method of sterilization. Okay, so physical mein kya aata hai? Dry heat, moist heat, filtration, radiation, and ultrasonic vibration. So first we will be talking about dry heat, then we'll talk moist heat, filtration, radiation, and ultrasonic vibration. Okay, so dry heat. Dry heat, how does it kill the microorganism? How does dry heat kills microorganism? So there is a mnemonic to remember. Code. C-O-D-E. Code. Code C for kya hai? Charring. Charring means what? Partially burned. Dry heat kya karta hai? It partially burns the organisms and then kills it. Then oxidative damage. Through oxidation also it kills. Then denaturation of proteins. We talked about this yesterday, protein synthesis inhibitor. So usi tarike se denaturation of proteins bhi hota hai. Okay. Then elevation of electrolyte. Okay. Now uses of dry heat. I'm so sorry I could not color these things. Now I get so less time. There was power failure at our home, so I could not design it nicely. Okay, so that you could have a visual impact. So uses glassware, cotton swab, liquid paraffin, greasy dusting powder. Ye aapko yaad rakhna hai, theek hai? They will ask you where dry heat is used. So glassware, can you, anyone tell me example of dry heat? Aap kaha pe? When you were like in your chemistry lab with a Bunsen, kya bolte? Bunsen burner or flame, used to heat a test tube, right? This is a method of dry heat. Okay, so glassware ko hum kisse karte hai? Dry heat se. Then cotton swab, dry heat. Then liquid paraffin, dry heat. Then dusting powder, dry heat. And greasy something, I think there is some mistake here, so that is also through dry heat. Now dry heat up control. What is control? Means how we will know the validity of dry heat, ki ye sahi ho raha hai ki nahi. There is a control by the name of Bacillus Cereothermophilus. This is a MCQ which has come n number of times in
NEET MDS and NEET PG. Okay, so this you have to remember. For dry heat, kya hai? Bacillus Pterothermophilus. Okay, dry heat, what is the control? Bacillus Pterothermophilus. Okay, fine, we are done with dry heat now. Now let's talk about moist heat. Moist means what? Thoda sa pani hota hai na isme, moist, little bit moist. So moist heat, three types of moist heat are there. Less than 100 degree Celsius, 100 degree Celsius and greater than 100 degree Celsius. So, moist heat mein kya hai? Less than 100 degree Celsius, 100 degree Celsius and greater than 100 degree Celsius. तो लेस देन 100 डिग्री सेल्सियस में क्या आएगा? पेस्टराइजेशन एंड इंसिपेशन. अब याद कैसे रखोगे? हाँ, पेस्टराइजेशन 100 डिग्री में क्यों नहीं होता है? हाउ टू रिमेम्बर? यू रिमेम्बर लिप. ओके, एल फॉर लेस, आई फॉर इंसिपेशन एंड पी फॉर पेस्टराइजेशन. याद रहेगा अभी? आई होप आपको, आप कभी नहीं भूलोगे ये, ठीक है? And that at 100 degree हमको पता है boiling है, ठीक है? And tinderization, ये आपको याद रहना पड़ेगा, okay? BT, how to remember? BAT, okay? You can remember it like that. At 100 degree क्या है? Boiling and T for tinderization. And इसमें above 100 degree, above में क्या आएगा? Auto, समझो एक auto. ऑटो गोज इन द ग्राउंड, राइट? ऑटो जमीन में चलता है. ऑटो मूव्स, ऑटो रिक्शा मूव्स इन द ग्राउंड. बट कंसीडर हियर, ऑटो इज मूविंग इन द एयर अबव द ग्राउंड. यू रिमेम्बर इट लाइक दैट. ओके, सो दिस इज लिप, दिस इज बैट एंड दिस इज ऑटो अबव द ग्राउंड. फाइन, ओके. Then moist heat, अब बात करते हैं इसके बारे में. Pasteurization, less than 100 degree Celsius, pasteurization of milk. We see, जो milk हम खरीदते हैं, either you buy Amul Cool or you buy what is available in Assam, Assam local milk, क्या है? Anyone? क्या था? Purabi. They always write that pasteurized milk. Okay, so what is that pasteurization? So pasteurization दो प्रकार का होता है. There are two types of pasteurization. One is the Holder method and one is the flash method. Okay, one is the Holder method and one is the flash method. So Holder method में क्या करते हैं? At 63 degree Celsius for 30 minutes we hold. For 30 minutes, okay. This is Holder method. And flash matlab, in a flash. Flash matlab, this is lightning hai. Lightning we say flash. Like flash ka matlab kya hai? Very small amount of time, right? Very small amount of time. So flash method mein kya aega? Flash method mein kya aega? 72 degree Celsius for 20 seconds. See, this you have to mug up. 63 degree Celsius 30 minutes, 72 degree Celsius 20 seconds. And after doing this, we cool it to 13 degree Celsius. Okay? Now which is better? Holder method or flash method? हमको तो लगेगा flash method better है क्योंकि time कम लग रहा है. But there is one advantage of Holder method. One advantage of Holder method. Kya hai wo? That it kills, there is a microorganism by the name of Coxsella Burnetii. Okay? It kills, Holder method kills this Coxsella Burnetii. But flash method cannot kill Coxsella Burnetii. So yaha pe aapko yaad rakhna hai kya kya hai? Coxsella Burnetii याद रखना है, ये टेम्परेचर याद रखना है, ये याद रखना है और ये याद रखना है. ओके, नेक्स्ट मॉइस्ट हीट. मॉइस्ट हीट का न्यूमोनिक क्या था हमारा?
लेस देन 100 डिग्री सेल्सियस का लिप, ओके, इंसिपिशन एंड पेस्टुराइजेशन. तो पेस्टुराइजेशन वी हैव टॉक, नाउ वी विल टॉक अबाउट इंसिपिशन. इंसिपिशन में क्या होता है, 80 to 85 डिग्री सेल्सियस फॉर 20 to 30 मिनट्स फॉर 3 कंसेक्यूटिव डेज, ओके, डे 1, डे 2, डे 3, ओके. तो इंसिपेशन में क्या होता है, 80 to 85 डिग्री सेल्सियस, दिस थिंग्स यू हैव टू मार्क अप, ओके, 80 to 85 डिग्री सेल्सियस और 20 to 30 मिनट्स फॉर 3 डेज, ओके. तो देयर आर कल्चर मीडिया, राइट, हमने सुना होगा कल्चर मीडिया. ऑल द कल्चर मीडिया आर स्टेरिलाइज बाय ऑटोक्लेव, ओके, एक्सेप्ट टू, स्टेरिलाइज बाय ऑटोक्लेव एक्सेप्ट टू. व्हाट आर दोज टू, दैट इज एलजे मीडिया एंड एलएसएस मीडिया. व्हाट इज एलजे मीडिया, एनीवन कैन टेल मी, हाँ, फाइनल इयर्स इंटर्न्स, एनीवन कैन टेल मी व्हाट इज एलजे मीडिया. लोवेनस्टीन जेंसेन, वेरी गुड. लोवेनस्टीन जेंसेन कहाँ पे यूज करते हैं हम इसको, इन माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ओके. देन एलएसएस मतलब, व्हाट इज एलएसएस, एनीवन. I want to hear your voice, please. Anyone? Rajan is there? Loeffler serum solution. Ah, Loeffler serum slope, not solution, slope. Okay, and it is used for which organism? Cornibacterium. उसके बाद क्या है? Cornibacterium what? Diphtheria, very nice. Okay, so Cornibacterium less than 100 degree Celsius, आपका incipition में आ गया 80 to 85 degree Celsius, 20 to 30 minutes for 3 days, day 1, day 2 and day 3. Two mediums are done by incipition, that is LJ media and LSS, and rest all other culture media by auto. ओके, नेक्स्ट, अब मॉइस्ट हीट में एट 100 डिग्री सेल्सियस बॉइलिंग फॉर 15 मिनट, इट डज नॉट किल स्पोर्स, ओके, बॉइलिंग डज नॉट किल स्पोर्स, ओके. हाउ इट विल किल स्पोर्स, स्पोर्स क्या है, व्हाट इज अ स्पोर, स्पोर इज अ सेल दैट सर्टेन फंजाई प्लांट्स एंड बैक्टीरिया प्रोड्यूस. Spore is a cell that certain fungi, plants and bacteria produce. Okay, spores have thick cell wall. Okay, they can resist high temperature, humidity and other environmental conditions. Okay, so boiling does not kill spores. अब tindalization बात करते हैं. Tindalization is what? T for tindalization, T for 3 days. याद रखो, 100 degree Celsius for 20 minutes for 3 days. Okay, incipation क्या था? 80 to 85 degree Celsius, but tindalization is 100 degree Celsius, okay. Then tindalization kills spores, and tindalization is used in culture media. Culture media is made up of various things, like it is made up of egg, it is made up of gelatin, it is made up of serum, it is made up of sugar. So for those culture media which contains egg, gelatin, serum or sugar, we can use tindalization, okay. Next, moist heat, this is I think for autoclave greater than 100 degree, I forgot to write here autoclave,
ऑटोक्लेव क्या होता है, दिस टेम्परेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट, 121 डिग्री सेल्सियस 15 मिनट 15 पास्कल पर, व्हाट इज व्हाट वाज इट पास्कल, आई फॉरगॉट इट, 15 पीएसआई, यू जस्ट रिमेंबर, पाउंड्स पर इंच स्क्वायर. ओके ओके, यस यस यस, थैंक यू वेरी मच. ओके सो यू रिमेंबर दिस, 121 डिग्री सेल्सियस फॉर 15 मिनट्स फॉर 15 पीएसआई, दिस इज द टेम्परेचर फॉर ऑटोक्लेव. And we have another temperature for prions. For prions, it is 134 degrees Celsius for 1.5 hours. Now, autoclave हम कहाँ पे use करते हैं? Final years you must be knowing, interns you must be knowing. हमारे पेरियो department में जो रीता बाइडो है, रीता बाइडो, right? She has a एक उसके पास what she has, this autoclave. ऑटोक्लेव है, राइट, जो वो रोज सुबह को खोलती है और शाम को बंद करती है, राइट, यू हैव सीन एनीवन? कोई आवाज नहीं मिल रहा यार, यू आर अंडरस्टैंडिंग नॉट अंडरस्टैंडिंग, नो रेस्पॉन्स, हाउ आई विल नो यू आर अंडरस्टैंडिंग और नॉट, यू हैव सीन? यस सर, वी हैव सीन दैट. हाँ, रीता बाइडो करती है ना, सुबह को खोलती है शाम को बंद करती है, दैट इज एन ऑटोक्लेव. यस. या तो क्या करती है उसमें, इंस्ट्रूमेंट्स डालती है, राइट, देन यू कैन आल्सो स्टेरिलाइज एप्लॉन्स देयर, यू कैन आल्सो स्टेरिलाइज सूचर्स, बट कैटगट यू कैन नॉट स्टेरिलाइज देयर, एंड यू कैन स्टेरिलाइज ऑल द मीडिया एक्सेप्ट एलजे एंड एलएसएस. एलजे और एलएसएस कैसे करते हैं हम, इंसिपेशन, इंसिपेशन, ऑल्सो स्पुटम, स्पुटम को भी हम ऑटोक्लेव में before disposal we sterilize in autoclave. Okay, what is the control in in autoclave, it is bacillus stero thermophilus. Iske bare mein we have studied about control again kaha pe padha tha, dry heat, dry heat is bacillus stero thermophilus, and moist heat also your bacillus stero thermophilus. Remember this is MCQ. Okay. Now, hot air oven. Hot air oven में क्या करते हैं? Glassware, syringe, cotton swab, liquid paraffin. And what is the control in hot air oven? It is bacillus subtilis. Okay. But hot air oven is not dry heat. Okay. It is not moist heat. It is dry heat. Okay. I forgot to put the galat ho gaya because I had very less time na, to sab ulta pulta ho gaya. Theek hai, this is dry heat hot air oven. Kya kya sterilize karte hai, glassware, syringes, cotton swab and liquid paraffin. Okay, and what is the control, bacillus subtilis. Okay, subtilis, HAOSUB. How you can remember here, when mnemonics batao, कोई, एनीवन कैन टेल, ओवियस, या समथिंग ओवियस यू कैन रिमेम्बर ना, ओवियस ओवन, ओ वी ओवन, ठीक है, और यूएस सबचेलिस का हो गया, यू रिमेम्बर दिस वन, ओवियस व्हाट ईयर ओवन, ओवियस, ओके, इससे याद रख लो और बाकी ये सब याद रखो खुद से, ठीक है. Now, pasteurization we have talked. Hello, Dada. Batao. Hello. Batao. Actually, what is control? Can you explain how do we measure this bacillus subtilis? Yes, yes. Bacillus subtilis is a bacteria. ठीक है? It is used as a control. Control का मतलब क्या है? To know the validity. अभी तुमको validity check करना है इसका. ये hot air, ये हॉट एयर ओवन काम कर रहा है कि नहीं, इसका तो पता चलना पड़ेगा ना, नया बनाया है तुमने हॉट एयर ओवन, अब जानना है तुमको इट इज परफेक्ट और नॉट, इट इज किलिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और नॉट, तो किसको देख के किसको टेस्ट करते हैं, दिस इज लाइक गिनी पिग होता है ना, गिनी पिग को टेस्ट करते हैं ना हम लोग, तो उसी तरह इसको सोच लो, ये कंट्रोल इज ए गिनी पिग, बेसिलस सबटिलिस के ऊपर वेलिडिटी चेक करते हैं. ओके समझ में आया अभी? यस श्योर,
ठीक है, तो दिस इज हॉट एयर ओवन। देन पेस्टुराइजेशन हमने बात किया 63 डिग्री सेल्सियस 30 मिनट्स, फ्लैश मेथड 72 डिग्री सेल्सियस 20 सेकंड। श्योर सर। हां एनीथिंग? ओके, कूलिंग इट सडनली डाउन टू 13 डिग्री सेल्सियस, दिस वी टॉक्ड पेस्टुराइजेशन। इंसिपेशन बात किया 3 डे प्रोसेस, एवरी डे 20 टू 30 मिनट्स, 80 टू 85 डिग्री सेल्सियस, यूज्ड फॉर स्टेरिलाइजेशन ऑफ मीडिया लाइक एलजे मीडिया एंड लोफलर सेरम स्लो। ओके, देन टिंडलाइजेशन बात किया 3 डेज 20 मिनट्स एवरी डे एट 30 डिग्री, किल स्पोर्स बॉइलिंग फॉर 15 मिनट्स, डज नॉट किल स्पोर्स। ओके, देन ऑटोक्लेव बात किया, दिस इज द ऑटोक्लेव आई वाज टॉकिंग ना, जो बाइडो के पास है, इंस्ट्रूमेंट एप्रॉन सूचर मीडिया स्पुटम, कंट्रोल इज बेसिलस स्टेरो थर्मोफिलस। ओके, स्टार्ट करने से पहले थोड़ा एक बार रिवीजन कर देते हैं, ठीक है? अगेन फ्रॉम हॉट एयर ओवन, तो हॉट एयर ओवन का क्या था निमोनिक? ओबियस। ओके, ओबियस, तो कंट्रोल इज बेसिलस सब्टिलिस, ठीक है, ये याद रखो यहाँ पे। देन पेस्टुराइजेशन 63 डिग्री फॉर 30 मिनट, फ्लैश मेथड 72 डिग्री फॉर 20 सेकेंड, एंड देन कूलिंग इट सडनली डाउन टू 13 डिग्रीज। ओके, पहले 72 डिग्री पे फॉर 20 सेकेंड, एंड देन कूलिंग इट डाउन टू 13 डिग्री, ओके सेल्सियस, फाइन। इंसिपेशन इज 3 डे प्रोसेस, एवरी डे 20 टू 30 मिनट्स, 80 टू 85 डिग्री, यूज फॉर स्टेरिलाइजेशन ऑफ मीडिया एलजे मीडिया एंड लोफलर सेरम स्लोप मीडिया। ओके, टिंडलाइजेशन टी फॉर 3 डेज, ये याद रखने का ये है, देखो 2020 टी फॉर 2020, आई फॉरगेट टू टेल यू, 20 मिनट्स एवरी डे, 20 मिनट्स 2020 याद रख दो, ठीक है, तो 20 मिनट्स एवरी डे एट 100 डिग्री सेल्सियस। 2020 ओवर में कितना, 2020 मैच में कितना बॉल्स होता है, 120 बॉल्स, राइट? तो यहाँ पे 20 ऑलरेडी है, तो 120 से 20 माइनस कर दो, 100 डिग्री, याद रहेगा, ऐसे रहेगा या कंफ्यूजिंग है? आई थिंक रहेगा, मैं फिर से बता देता हूँ। देखो टिंडलाइजेशन इज 2020 मैच, 2020 मैच में कितना ओवर का मैच होता है, 20 ओवर का, 20 ओवर में कितना बॉल होता है, 120 बॉल्स, 120 बॉल्स है, 2020 मैच है, तो 20 माइनस कर दो यहाँ से 20, तो 100 रह गया, तो दिस इज 100 डिग्री सेल्सियस। ओके, टिंडलाइजेशन 3 याद रहेगा, टी फॉर टिंडलाइजेशन 2020 या टी फॉर 20 ये भी याद रख सकते हो, एट 100 डिग्री याद रहना, इट किल स्पोर्स बॉइलिंग तो बताया 15 मिनट्स, डज नॉट किल स्पोर्स, ये बताया 121 डिग्री 15 मिनट 15 psi। ओके, प्रायन इज बेस्ट डिस्ट्रॉयड बाय ऑटोक्लेविंग एट 134 डिग्री। Start preparing for the NEET MDS from your home. Dr. Pranav Academy of Dental Sciences. Online classes for all 1st, 2nd, 3rd and final year students. NEET MDS online test series, unlimited practice and highest quality teaching. Affordable pricing. Download the app now. Abhi filtration ke baare mein baat karte hain. So filtration kya hai? Filtration mein, what is filtration? फिल्ट्रेशन मैं टेक्स्ट बुक से रीड कर रहा हूँ, फिल्ट्रेशन इज एन एक्सीलेंट वे टू रिमूव द माइक्रोबियल पॉपुलेशन इन अ सॉल्यूशन ऑफ हीट लेवल मटेरियल्स लाइक वैक्सीन, एंटीबायोटिक्स, टॉक्सिन, सेरम एंड शुगर सॉल्यूशन। तो देखो जैसे वैक्सीन है, उसको हम कैसे स्टेरिलाइज करेंगे, तो फिल्ट्रेशन वैक्सीन है, एंटीबायोटिक्स है, ओके, टॉक्सिन है, देन सेरम है, देन शुगर सॉल्यूशन है, ओके, एज वेल एज फॉर प्यूरिफिकेशन ऑफ एयर इन लैमिनर एयरफ्लो सिस्टम। तो ये सब हम कैसे करेंगे स्टेरिलाइजेशन, थ्रू फिल्ट्रेशन। तो फिल्ट्रेशन के लिए पहले हम क्या यूज करते थे, वी यूज टू यूज समथिंग बाय द नेम ऑफ सीड्स फिल्टर, बट नाउ वी डोंट यूज,
Why we don't use? Because it is carcinogenic. What do you mean by carcinogenic? Second years, Mona Lisa. Causes cancer. Very good. Causes cancer. Okay. So seeds filter, it causes cancer, and that's why we don't use it anymore for filtration. Now what we use? Now we use HEPA and ALPA. Okay. So what is HEPA and what is ALPA? Okay. So I will tell you the full form. HEPA means high efficiency, please note it down. High efficiency particulate air filters. Okay. And ULPA ka kya full form hai? Ultra low particulate penetration air filters. Okay. Rahega. You are writing notes, everyone. Ab log notes likh rahe ho jo main bata raha hu. Please note down everything I tell. Okay. Aapko bahut kaam aayega ye sab. Because I am telling you the all the high yield points jo sabse important hai. Book mein to itna mota book hai. Pura book to nahi pad sakte. But what is most important, I am telling you those things. Okay. तो ये याद रखो, HEPA का फुल फॉर्म है हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर फिल्टर, एंड ULPA का है अल्ट्रा लो पार्टिकुलेट पेनिट्रेशन एयर फिल्टर्स. ओके, नाउ व्हाट इज देयर पोर साइज. फिल्ट्रेशन करेंगे तो पोर होगा. फिल्ट्रेशन, वी रिमेम्बर बचपन में पढ़ते थे, ऐसे कुछ एक फिल्टर पेपर होता था, रखते थे, एंड देयर इज टू बी पोर, एंड थ्रू दैट ऐसे फिल्ट्रेशन होता था, राइट. So there must be pore if we do filtration. So filtration ka pore size kitna hai? It is 0.22 micron. Okay. Now ek cheez humko batana hai. HEPA filter removes 99.97% of particles of size greater than 0.3 micrometer. Please note it down. HEPA removes 99.97 of particles of size greater than 0.3, greater or equal to 0.3 micrometer. And ULPA kya karta hai? It removes 99.999% of particles of size greater than 0.12 micrometer. So this is for your information. Ye aapko yaad rakhna hai. Okay. Finished writing. Okay. Next, I will tell what is the control. Hot air oven mein kya control tha? Jimmy. Hot air oven mein kya control tha? ड्राई हीट में क्या कंट्रोल था? मॉइस्ट हीट में क्या कंट्रोल था? बेसिलस, प्लीज टेल. बेसिलस सबटिलिस. हां, सबटिलिस नहीं है, स्टेरो था. हॉट एयर ओवन में सबटिलिस है, बेसिलस सबटिलिस. ड्राई हीट और मॉइस्ट हीट में क्या है? बेसिलस स्टेरो. बेसिलस स्टेरो थर्मोफाइलस. हां, अब फिल्ट्रेशन में क्या है? फिर फिल्ट्रेशन में वी हैव डिफरेंट. ठीक है, इट इज ब्रेव्यू डिमोनस डिम्यूनिटा. ये थोड़ा टफ नेम है. हाँ, आप ऐसे याद रखो, एक गाना था हम बचपन में सुनते थे, बॉलीवुड ऑफ ब्रोकन ड्रीम्स, सुना है कोई? ग्रीन डे, एनीवन? हाँ सर. हाँ, तो यू रिमेम्बर इट लाइक दैट. ओके, बॉलीवुड ऑफ ब्रोकन ड्रीम्स. तो ये हो गया बॉलीवुड, ये ड्रीम्स. ओके, हाँ, बॉलीवुड ऑफ ब्रोकन ड्रीम्स फिनिश्ड. ओके, फिनिश्ड से एफ से आ गया फिल्ट्रेशन. नाउ यू विल रिमेम्बर. हाँ, इजी कर दिया ना, याद हो जाएगा अभी. ठीक है, बॉलीवुड ऑफ ब्रोकन ड्रीम्स अभी फिनिश्ड, उसका समय चला गया. अभी क्या चल रहा है? अभी तो दूसरा चल रहा है ना, अभी थोड़ी ना ग्रीन डे चल रहा है. ग्रीन डे चल रहा है क्या? नहीं चल रहा है. उनका गाना तो मैं सुना ही नहीं, बहुत दिन हो गया. ठीक है, नेक्स्ट विल टॉक अबाउट रेडिएशन. रेडिएशन में क्या है?
there are two types of radiation, ionizing and non-ionizing. Ionizing and non-ionizing. Ionizing mein kya hai? Temperature remains the same. And what are the example? X-rays and gamma rays. Ionizing mein X-rays and gamma rays. Okay? And ionization se jo radiation sterilization karte hai, usko kya bolte hai? Cold sterilization. Okay? Ionizing radiation is known as cold sterilization. Okay? So what are the things we sterilize through ionizing radiation? Catgut sutures, graft, or pre-packed syringes. Okay? So humko kaise yaad rakhenge ye? Haan? K-T. Okay? So yaad rahega K-T. Cat ko K-T bolate hai. Koi koi wife ko wifey bulate hai. Pyar se. So isko cat ko K-T bulao. ठीक है तो कैट हो गया आई फॉर आयोनाइजिंग ग्राफ्ट को ग्राफिटी बना दो ओके ग्राफिटी पेपर है ना ग्राफिटी जो वॉल पे लगाते हैं तो ग्राफिटी बना दो याद रह जाएगा आयोनाइजिंग प्री पैक इसको कैसे याद करेंगे प्री पैक ही नहीं होगा यार ये खुद से याद करो मुझे पता नहीं तुम लोग खुद बनाओ ठीक है ये दूसरा दोनों याद रख लो इसको कैट ही बना दो इसको ग्राफिटी बना दो और इसको पेकी बना दो पेकी ओके ठीक है नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन इसमें क्या है एग्जांपल इज यूवी रेज इंफ्रारेड रेडिएशन एंड इट इज नोन एज हॉट स्टेरिलाइजेशन ओके इट इज नोन एज हॉट स्टेरिलाइजेशन और इसमें क्या क्या हम क्या क्या हम What I was telling, hot sterilization में रुको just a minute. What you call? तो UV radiation, UV rays और infrared radiation, hot sterilization, okay? और इससे क्या sterilize करते हैं? For OT fumigation and biosafety. कैबिनेट तो ओटी फ्यूमिगेशन का मतलब क्या है ओटी फ्यूमिगेशन मतलब टू मेक द ओटी फ्री फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ठीक है दिस इज ओटी फ्यूमिगेशन ओके बायोसेफ्टी कैबिनेट आप प्लीज देख लेना इसको मैंने रिसर्च नहीं किया आई एम एक्सट्रीमली सॉरी प्लीज आप देख लेना ओके ठीक है नेक्स्ट आपका इसका अभी कंट्रोल क्या है कंट्रोल एक न्यूमोनिक बताना है आपको तो ये बायोसेफ्टी और ओ तो इसको ऐसे याद रख सकते हो बन ओके बायोसेफ्टी और ओटी फ्यूमिगेशन नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन ओके देन आपका इसका कंट्रोल क्या है बेसिलस फ्यूमिलिस ओके बेसिलस फ्यूमिलिस ओके तो ऐसे नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन हो गया अभी हम केमिकल के बारे में बात करेंगे केमिकल स्टेरिलाइजेशन ओके अभी हम केमिकल स्टेरिलाइजेशन के बात करेंगे केमिकल स्टेरिलाइजेशन कैसे होता है लो लेवल होता है इंटरमीडिएट होता है हाई लेवल होता है केमिकल स्टेरिलेंट ओके तो लो लेवल क्या करता है इट किल्स वेजिटेटिव बैक्टीरिया एंड एनवलप्ड बैक्टीरिया ओके इंटरमीडिएट क्या करता है इंटरमीडिएट किल्स दिस प्लस फंजाई ओके हाई लेवल क्या करता है इट किल्स बोथ ऑफ लो लेवल और इंटरमीडिएट बट इट ऑल्सो किल्स माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नॉन एनवलप वायरस एंड स्मॉल साइज वायरस एंड केमिकल स्टेरिलेंस क्या करता है इन तीनों को इंक्लूड करता है प्लस इट ऑल्सो इंक्लूड स्पोर्स क्रिप्टोस्पोरिडियम सिस्ट क्रिप्टोस्पोरिडियम क्या है इट इज ए पैरासाइट हम बाद में पैरासाइटोलॉजी में पढ़ेंगे समझ में आया ये क्या क्या है I'll revise again, ठीक है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए लो लेवल किल्स वेजिटेटिव बैक्टीरिया एंड एनवलप बैक्टीरिया ओके इंटरमीडिएट क्या करता है इट किल्स वेजिटेटिव ऑल्सो एनवलप ऑल्सो प्लस फंजाई हाई लेवल क्या करता है वेजिटेटिव ऑल्सो किल करता है एनवलप ऑल्सो किल करता है प्लस दिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस
नॉन एनवलप वायरस एंड स्मॉल साइज वायरस. केमिकल स्टेरिलेंट क्या करता है, इन तीनों पे काम करता है, प्लस इट किल्स स्पोर्स एंड क्रिप्टोस्पोरिडियम सिस्ट. अभी केमिकल मेथड्स के बारे में बात करते हैं. तो केमिकल मेथड्स में क्या यूज करते हैं हम, एल्कोहल. एल्कोहल 70-80% आइसोप्रोपाइल एल्कोहल. ठीक है, वेयर डू वी यूज, थर्मोमीटर एंड स्टेथोस्कोप. स्टेथोस्कोप कैसा है, ऐसे कुछ है ना, तो ये फोटो याद रख लो कि एल्कोहल. एक डॉक्टर, एक स्टोरी याद रखो, एक डॉक्टर जो एल्कोहलिक है, कबीर सिंह को याद कर लो. ठीक है, कबीर सिंह को याद कर लो. कबीर सिंह स्टेथोस्कोप लेके घूम रहा है. ओके, तो कबीर सिंह इज एन एल्कोहलिक. ओके, एंड ही इज रोमिंग विद अ स्टेथोस्कोप. तो ऐसे आप याद रखो, अब कबीर सिंह स्टेथोस्कोप लेके घूम रहा है तो उसको थर्मोमीटर का भी जरूरत पड़ेगा, क्योंकि फीवर देखना है. स्टेथोस्कोप है तो थर्मोमीटर नहीं होने से कैसा चलेगा. तो ये ऐसे याद रख सकते हो. एंड यू कैन ऑल्सो रिमेम्बर एस टी. ओके, एस टी फॉर शेड्यूल ट्राइब. ओके, शेड्यूल ट्राइब, नो ऑफेंस टू एनी वन, जस्ट फॉर मेमोराइजिंग. शेड्यूल ट्राइब, एस फॉर स्टेटोस्कोप, टी फॉर ट्राइब थर्मोमीटर. देयर इज सम शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी में एक रिचुअल होता है, प्लीज डोंट माइंड एनी वन, आई एम नॉट टॉकिंग टू हार्म, लाइक टू ऑफेंड एनी वन, जस्ट टेलिंग, क्योंकि मैंने बहुत जगह पे देखा है. इन शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी देयर इज सम वर्शिप, सम कुछ कुछ उनका जो कस्टम्स होता है ना, उसमें एल्कोहल यूज करते हैं. ठीक है, सो यू कैन रिमेम्बर इट लाइक दैट ऑल्सो, प्लीज नो वन, नो ऑफेंसेस. ओके, जस्ट फॉर रिमेम्बरिंग इट. तो एल्कोहल के बारे में हमने बात कर लिया. ओके, देन एल्डिहाइड. एल्डिहाइड के बारे में बात करते हैं. केमिकल में आया एल्डिहाइड. एल्डिहाइड में फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मेलिन. फॉर्मेलिन क्या है पता है, व्हेन यू एंटर, आप जब एनाटॉमी डाइसेक्शन हॉल पे आप पहली बार गए थे, देयर वाज समथिंग बर्निंग योर आईज, बर्निंग योर आईज, राइट? हाँ, एम आई करेक्ट? मोनालिसा, यस सर. प्रीति, यस सर. मुहिबू, यस सर. होता था ना, तो वो किसके कारण होता था, ड्यू टू फॉर्मेलिन. ओके, ड्यू टू फॉर्मेलिन. तो 10% न्यूट्रल बफर फॉर्मेलिन. ठीक है, ये याद रखो, कितना परसेंट, 10% न्यूट्रल बफर फॉर्मेलिन. जैसे सेकेंड ईयर यू एंटर पैथोलॉजी लैब, आपको देर इज सम बर्निंग सेंसेशन बिकॉज दे यूज माइक्रो लैब, दे यूज लॉट ऑफ फॉर्मेलिन, दैट्स व्हाई your eyes are irritated. Okay, so this is chemical method of sterilization. Now formaldehyde, it's a gas. Okay, it is used for OT fumigation. Formaldehyde FA. Okay, and it is used for fumigation. Okay, now glutaraldehyde. Okay, glutaraldehyde is used for all the scope, stethoscope chhod ke all the scope, bronchoscope, endoscope, proctoscope, सब में क्या यूज करते हैं हम, ग्लूटाराल्डिहाइड. ओके, नाउ लेट्स रिवाइज वंस. फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मेलिन कितना परसेंट, 10% न्यूट्रल बफर फॉर्मेलिन. फॉर्मल्डिहाइड गैस ओटी फ्यूमिगेशन के लिए यूज करते हैं, एफ फॉर एफ. ओके, ग्लूटाराल्डिहाइड ऑल द स्कोप्स, ब्रोंकोस्कोप, एंडोस्कोप, प्रोक्टोस्कोप. ओके, प्रोक्टोस्कोप भी एक होता है, याद रख लो, एग्जाम में आ सकता है. फॉर्मेलिन कहाँ पे यूज करते हैं, लाइट माइक्रोस्कोपी. 10% न्यूट्रल बफर फॉर्मेलिन इज यूज्ड फॉर लाइट माइक्रोस्कोपी. एंड ग्लूटाराल्डिहाइड कितना परसेंट, 2 to 2.5. ग्लूट, ग्लूट बोलते हैं ना, तो 2 आता है, फोनेटिकली 2 आता है कि नहीं, हम जब बोलते हैं ग्लूट, ग्लूटाराल्डिहाइड, ग्लूट टी आता है ना, टी फॉर 2, तो 2 to 2.5%, ऐसे याद रखो. ठीक है, इट इज यूज फॉर इलेक्ट्रॉन. देखो, जी से स्टार्ट होता है, ई से खत्म होता है, ई फॉर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. जस्ट यू डिवाइस सम मेथड्स ना, दिस इज नॉट
परफेक्ट है, आपको जस्ट यू डिवाइड सम मेथड्स ना याद रखना है. अल्टीमेटली इफ यू क्रैक योर एग्जाम, आप एग्जाम में अच्छा लिख लिया है, आपने पीजी क्रैक कर दिया, दैट इज व्हाट मैटर्स ना. इट डज नॉट मैटर हाउ यू रिमेम्बर, नो मैटर हाउ सिली इट साउंड्स, बट आपको इम्पोर्टेंट कि आपका आपका गोल क्या है, कि आपको नीट पीजी क्रैक करना है, नीट एमबीएस क्रैक करना है, या यू हैव टू स्कोर गुड इन योर एग्जाम, या आपको याद रखना है. यू डिवाइस वेरियस मेथड्स टू रिमेम्बर. ओके, अब फेनोल्स के बारे में बात करते हैं. फेनोल्स भी यूज करते हैं, फेनोल्स और शार्प इंस्ट्रूमेंट्स. ओके, तो सेवलॉन, सेवलॉन एवरी वन ऑफ अस नो राइट. सेवलॉन में क्या होता है, क्लोरोहेक्सीडिन होता है. ठीक है, डेटॉल में क्या होता है, क्लोरोक्सीडिनॉल. ओके, ठीक है, तो ये हमको याद रखना है. और लाइजोल भी फेनोल में आता है. ठीक है, नाउ हेलोजेंस, हेलोजेंस में क्या आता है, टिंक्चर आयोडीन 2%. जो बीटाडीन हम यूज करते हैं, दैट इज हेलोजेन. ओके, क्योंकि उसमें आयोडीन होता है, और आयोडीन क्या है, आयोडीन इज एन हेलोजेन. रिमेम्बर पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल याद करो आप, क्लास 12 का, 11 का, 9 का, 10 का. ठीक है, ये हेलोजेन हो गया. देन क्लोराइन, सोडियम हाइपोक्लोराइड, ब्लड स्पिल ऑन फ्लोर. जैसे मैंने बताया, जैसे आपका माइक्रोमोटर है, या आपका फिर व्हाट दे से एंडो, क्या था वो, एंडोमोटर है, एंड देन एरोटर है आपका इंटर्नशिप में. तो वी ऑलवेज यूज सोडियम हाइपोक्लोराइड टू क्लीन देम. ओके, एंड व्हाट इज द परसेंट ऑफ सोडियम हाइपोक्लोराइड, दैट इज 1%. ओके, तो ब्लड स्पिल को हम स्टेरिलाइज करते हैं किससे, प्रो सोडियम हाइपोक्लोराइड. ओके, देन गैस स्टेरिलाइजेशन. ओके, गैस स्टेरिलाइजेशन अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी एग्जाम पे बहुत बार आ रहा है. गैस स्टेरिलाइजेशन में क्या है, 10% इथाइलिन ऑक्साइड. ओके, 10% इथाइलिन ऑक्साइड. ओके, एंड इट इज यूज्ड फॉर कार्डियोपल्मोनरी मशीन्स. ओके, कंट्रोल फॉर गैस स्टेरिलाइजेशन इज बेसिलस ग्लोबिजी. तो गैस से याद रखो, ग्लोबिजी. ओके, गैस स्टेरिलाइजेशन, ग्लोबिजी. ओके, देन टेस्टिंग ऑफ डिसइंफेक्टेंट. तो हम अभी जो डिसइंफेक्टेंट है उसको टेस्ट कैसे करते हैं कि दैट वर्क्स और नॉट. तो आई हैव रिटन डाउन हियर 4 टेस्ट, इनका नाम आपको याद करना है. वन इज फेनोल कोएफिशिएंट टेस्ट और रीडल वर्कर टेस्ट. देन नेक्स्ट इज मॉडिफाइड रीडल वर्कर टेस्ट और चिक मार्टिन टेस्ट. ओके, नेक्स्ट इज कैपेसिटी टेस्ट और कैल्सी साइक्स टेस्ट. ओके, एंड इन यूज टेस्ट, कैल्सी एंड मोरर टेस्ट. ओके, नाउ हमने पहले बात किया, स्टेरिलाइजेशन डज, स्टेरिलाइजेशन किल्स द स्पोर्स. तो व्हाट आर दोज स्टेरिलाइजिंग एजेंट्स, दोज किल्स द स्पोर. हमको जानना पड़ेगा दोज किल्स द स्पोर्स. हमने बोला था डिसइंफेक्टेंट डज नॉट, दिस डी फॉर डज नॉट किल द स्पोर्स. ओके, तो अभी हमको जानना पड़ेगा व्हिच आर द स्पोरिसाइडल एजेंट, व्हिच आर द एजेंट्स व्हिच किल्स द स्पोर्स. ओके, तो पहला क्या है, आपको न्यूमोनिक है इसका, ई एफ जी एच. ओके, ई एफ जी एच. E for ethylene oxide, F for formaldehyde, G for glutaraldehyde, H for hydrogen peroxide, hypochlorite and hot air oven. तो ये आप याद रखना, ठीक है? This is a NEET MDS question, okay? It has come many times. अब याद रखो इसको. Then another APPP. ये भी polycidal agents है, okay? Okay? तो ये A for autoclave, P for peracetic acid, P for plasma sterilization और P for ophthalic acid.